हमें जो है वो सोया सॉस और चिली सॉस का मिक्सचर कर लेना है। थोड़ा सा और सोया सॉस डाल देंगे, एक चम्मच सोया सॉस, थोड़ा सा चिली। इन दोनों का मिक्सचर करके हमें इसके अंदर डाल देनी है कुटी हुई लाल मिर्चें, मैं आप सोच रहे होंगे कि हम इसे चूल्हे पे भी तो साथ डाल सकते हैं, टेस्ट वही आएगा, बट हम चूल्हे पे वो मज़ा नहीं आता जो ऐसे आता है। बिकॉज हम एक बोतल खोलते हैं, वो डालते हैं, फिर हम वो बोतल को साइड बंद करके साइड पे करके दूसरी बोतल को उठा के उसका कैप खोलते हैं, तब तक वो उसके अंदर ड्राई हो जाती है। हमारा पानी गर्म हो चुका है, हमें इसके अंदर डाल देना है नमक, पिंच ऑफ नमक। नमक मैं थोड़ा इसमें ऐड करूँगी, मीन्स थोड़ा तो मतलब ये कितना है, इस स्पून के साइज़ का है, ठीक है। इस तरीके से डालने के बाद हमें इसके अंदर डाल देनी हमारी मैक्रोनी। डाल दिए मैंने मेरी मैक्रोनी। वन पीस मोर। हमारी मैक्रोनी को हम इससे ही करेंगे, इस तरीके से। हमें इसके अंदर एक मेन चीज़ ऐड करनी है। थिंक कि वो चीज़ क्या हो सकती है, वो चीज़ होगी हमारा ऑयल। बिकॉज अभी मैंने स्पून को ऊपर किया तो आपने देखा कि ये किस तरीके से एक दूसरे के साथ जो है वो चिपक गया था। ये देखें, ऑयल में ले लिया था 5 ml। अब जो है ये अलग से हो जाएंगी। ये देखें बिल्कुल अलग हो चुकी हैं। अब हम इसके अंदर डाल देंगे पेस्ट। आप जो है लहसुन भी डाल सकते हैं। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे चिकन। अब हम इसके अंदर डाल देंगे ब्लैक पेपर, सॉल्ट, अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे टमाटोज। आप देख सकते हैं मैं इसे किस तरीके से जो है वो पका रही हूँ। हमारे टमाटर जो है वो हमने अच्छे से पका लिया। अब हम इसके अंदर कर देंगे कैबेज एंड कैप्सिकम।
कलर के लिए लाल मिर्चें। मैंने अपने हिसाब से मिर्चें डालनी है, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। सोया सॉस है, जो मैंने इससे पहले आपको मिक्सचर बताया था, ये वो है। मैक्रोनी इज़ रेडी, तो अब हम इसे स्टेन कर लेंगे एक बाउल में। हमारी मैक्रोनी रेडी है, तो अब हम इसके अंदर जो है इसको मैक्रोनी को डाल देंगे, इसको मिक्स कर लेंगे। हमारी मैक्रोनी अच्छे से रेडी एंड मिक्स हो चुकी है, तो लेट्स डिश आउट कर लेंगे हम इसको। माशाल्लाह माशाल्लाह हमारी मैक्रोनी अच्छे से डिश आउट हो चुकी है। तो अगर आपको ये डिलीशियस सी मैक्रोनी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना मत भूलिएगा। सबसे पहले मैं थोड़ी टेस्ट करके आपको बता दूँ, थोड़ी सी मैं टेस्ट करूँगी। ये रही, बहुत डिलीशियस सी बनी है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।